एवरीवन, वेलकम टू डेविस डे आउट। आज एक बहुत ही सीरियस टॉपिक पे हम लोग बात करेंगे। अभी बिकॉज ऑफ वेदर चेंज सारे बच्चों को कोल्ड एंड कफ का तो प्रॉब्लम हो ही रहा है, और वैसे भी न्यूज़ में काफ़ी सारे वायरसेस बोल के हम लोग को डरा रहे हैं, पर डरने का नहीं है। ये अभी हमारे दोनों बच्चों को कोल्ड एंड कफ बहुत ज़्यादा हो गया है। उसके लिए आज हम लोग डॉक्टर के पास गए थे। छोटे वाले के लिए भी डॉक्टर ने नेबुलाइजेशन बोला था, मेरी बड़ी बेटी के लिए भी नेबुलाइजेशन बोला है, पर सारे पेरेंट्स नेबुलाइजेशन सुन के ही डर जाते हैं। वैसे हम लोग भी डर गए थे, और उसके बाद हम लोगों ने क्या किया कि हम लोगों ने इसके ऊपर पूरा रिसर्च किया है कि कैसे इसको करना है, एंड इट इज़ वेरी सेफ। इससे कुछ डरने का कोई बात ही नहीं है। इसमें बहुत सिंपल तरीके से कर सकते हैं, घर पे ही दे सकते हैं, बच्चों को इससे जल्दी रिलीफ होती है। सो आज इस वीडियो में हम लोग उसी के बारे में डिस्कस करेंगे कि कैसे इसको करना है। मैं स्टेप वाइज पूरा आपको ये दिखाने वाली हूँ कि कैसे इसको सेटअप करना है, कैसे अपने बच्चे को ये देना है, और आशा करती हूँ इससे आप सभी को एक हेल्प और गाइडेंस मिल जाएगी। सो हम लोगों ने ये नेप पॉइंट का नेबुलाइजर लिया है। इसका हम लोगों को प्राइसिंग पड़ा है 1800 रुपीज़ के आसपास कुछ। इसका MRP लिखा हुआ है 2199, पर हम लोग को 1800 पे मिला ही ये। इस पर 2 इयर्स की वारंटी है। ये एक्चुअली डॉक्टर ने सजेस्ट किया कि ये वाला ले लो क्योंकि ये अच्छा है करके। सो इसमें आपको एक कंप्रेसर मिलेगा, जिसमें से ये इट इज़ वेरी इजी टू यूज़। इसमें एक पाइप रहेगी आपका। सो दिस ये पॉइंट इसके साथ अटैच करना है, एंड दिस पॉइंट हैज़ टू बी अटैच्ड ओवर हियर इज़ अ पावर बटन। आपको ये इलेक्ट्रिक चार्जिंग मिलेगा, मतलब इलेक्ट्रिसिटी के बेस पे ये चलेगा। सो इसमें आपको मेडिसिन डालने का जगह ये है आपका, ये ओपन कर सकते हो, ये ब्लू वाला पोर्शन। इधर आपको मेडिसिन डालना है। ये 2 टाइप के मेडिसिन दिए हैं डॉक्टर ने। दिस इज़ 1 टाइप, अनदर वन इज़ दिस वन। सो इसमें से एक लेना है और इसमें डालना है। फिर इसको सेटअप करके इसके साथ 2 मास्क अवेलेबल है। एक बड़े साइज़ का मास्क है थोड़े बड़े बच्चों के लिए, और ये छोटा वाला एकदम स्मॉल बेबीज़ के लिए है। तो इसके साथ मास्क भी दिया है, और एक है अगर इनकेस बच्चा मास्क नहीं डाल रहा है तो इससे भी आप दे सकते हो। इससे एक नोजल जैसा है ये, इसे डायरेक्ट स्प्रे कर सकते हो उसके नाक पे, ताकि वो मेडिसिन अंदर जाए और बच्चे के लंग्स तक वो मेडिसिन पहुँचे। सो बेसिकली आपको दिखा दिया है कि कैसा है ये चीज़। अभी मैं अपनी बेटी को ये देने वाली हूँ। आज देना है, 3 टाइम्स देने के लिए डॉक्टर ने बोला है कि उसका कंडीशन थोड़ा ज़्यादा ही ये है, उसको थोड़ा छाती पे ज़्यादा ही कफ जम गया है, उसके लिए 3 टाइम्स देने के लिए बोला है डॉक्टर ने। सो वैसे हम लोग करते हैं। आज हम लोग कहाँ पे गए थे? डॉक्टर के पास। डॉक्टर ने क्या बोला है? मेडिसिन लेना है। मेडिसिन कैसे लेना है? इसमें से लेना है, ठीक है, और सबको दिखाना भी है कैसे लेना है। बी अ गुड गर्ल, ब्रेव गर्ल। देवांशी हमारी देवांशी से ब्रेव गर्ल। ब्रेव गर्ल এ গেছে আমার হাতেও ফেলেছে। হচ্ছে কথা, আর এটা ফুটোই হয়নি তো পড়বে কোথা থেকে? ফুটো তো হয়েছে। আচ্ছা सो ये एक मेडिसिन का ये डाला हम लोगों ने। दूसरा एक दूसरे टाइप का है दिया है, ये भी इसमें मिक्स करना है। Water. It is not water, mama. It is medicine. Medicine water. Medicine which looks like water. But water. What? Okay. मास्क पे फिट कर देती हूँ। Now you have to wear this, huh, Devanshi? A few moments later.
and she is a good girl. ও ডক্টরের কথা শুনে থামস আপ দেখো, এটা থামস আপ, ইয়েস। বানালে পুরি বাবরি, ঠিক আছে ঠিক আছে, এখন ঠিক আছে, এটা আরাম লেগেছে, পুরি বাবরি। বাবাকে একটা কি শিখে দাও। এটা বাবাকে একটা কিসি দিই তো, Good girl. বাবাকে কিসি।